क्वेश्चन हमारा दिया गया है, दो संख्याओं का लसा यानी एलसीएम 144 है तथा एचसीएफ 8 है। यदि एक संख्या 16 है तो दूसरी संख्या बताइए। दूसरी संख्या बराबर फॉर्मूला होता है एलसीएम गुने एचसीएफ बटा पहली संख्या यानी फर्स्ट संख्या। एलसीएम हमारा 144 है, एचसीएफ कितना है 8, पहली संख्या कितनी दी हुई है 16, तो दूसरी संख्या निकालनी है। काटिए, 8 दूनी 16, इस दूसरे 144 को भाग दीजिए, कितना बार में कटेगा 72 बार में, यानी हमारी जो दूसरी संख्या है वो कितनी होगी 72 होगी।